दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, अभी मैं मौजूद हूँ जीनाबाद जंक्शन पे और सामने से जो ट्रेन अप्रोच कर रही है जीनाबाद जंक्शन पे वो रावलपिंडी और कराची के दरमियान चलने वाली 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस है, जिसकी प्लेटफार्म आज काफ़ी ज़्यादा रश है इस ट्रेन में बोर्ड होने वाले लोगों का। फोर्टी सिक्स जोन पाकिस्तान एक्सप्रेस 5 मिनट स्टे करेगी जीनाबाद जंक्शन पे और फिर रवाना होगी अपनी नई मंजिल यानी अलीपुर कोटा रेलवे स्टेशन के लिए। तो दोस्तों, इससे पहले मैं आपको सुनवा चुका हूँ पाकिस्तानी पावर का साउंड, अमेरिकन साउंड, चाइनीज़ साउंड और अब पेशे खिदमत है जापानीज़ मशीन का साउंड। अगर किसी दोस्त ने नहीं देखे तो इन तीनों वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और इसके अलावा मैं एंड स्क्रीन पर भी इन तीनों वीडियोस को डाल दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं। आप बिना किसी रुकावट के एंजॉय करते हैं जापानी मशीन का साउंड यानी HBU-28039 लोकोमोटिव का साउंड। HBU-20 लोकोमोटिव्स पाकिस्तान रेलवे की इंपोर्ट लोकोमोटिव है जो कि जापान से मंगवाए गए थे। तकरीबन 87 के करीब लोकोमोटिव आए थे जापान से, जिनका सीरियल नंबर 8001 से शुरू होकर 8087 तक है। इन लोकोमोटिव्स की शेप बिल्कुल पाकिस्तानी लोकोमोटिव्स की तरह है जो कि पाकिस्तान में असम्बल हुए थे, यानी PH-820 लोकोमोटिव वो भी इसी तरह के दिखते हैं और ये HBU-20 लोकोमोटिव ये भी इसी तरह के दिखते हैं। बस फ़र्क इतना है कि HBU-20 लोकोमोटिव्स में सफ़ेद पट्टी है और जबकि PH-820 लोकोमोटिव्स में रेड पट्टी है। सफ़ेद और रेड पट्टी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये किस कंट्री का लोकोमोटिव है। सिग्नल डाउन हो चुका है, अभी कुछ देर में आवाज़ आएगी HBU-208039 लोकोमोटिव के पावरफुल हॉर्न की। दोस्तों, हमारे सेक्शन पे 4 तरह के लोकोमोटिव्स वर्क करते हैं, जिनमें ZCU-20, GEU-20, PH-820, HBU-20 ये लोकोमोटिव वर्क करते हैं हमारे सेक्शन पे, यानी लाहौर से लेकर रावलपिंडी तक, रावलपिंडी से लेकर लाहौर तक, फैसलाबाद से लेकर रावलपिंडी तक या रावलपिंडी से लेकर फैसलाबाद तक। तो
तो दोस्तों आप तैयार हैं HPU 28039 लोकोमोटिव का पावरफुल हॉर्न सुनने के लिए। पाँच से 7 मिनट स्टे करने के बाद अब रवाना हो रही है 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस गिराबाद जंक्शन से। ड्राइवर साहब ने तो तभी ही नाचप कर दिया है लोकोमोटिव को, लगता है बहुत जल्दी है आज। तो दोस्तों इस ट्रेन के रेट कंपोजिशन की बात करें तो इसमें एक बिजनेस क्लास, एक एसी स्टैंडर्ड और एक डाइनिंग कार रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से ही लगाई की जाती है। तो दोस्तों आप इस बंदे के काम चेक करना, ये कैसे चढ़ता है ट्रेन पे। ऐसे चढ़ना इसके लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि ये मेरे ख्याल से विदाउट टिकट ट्रेन पर सवार हो रहा है। तो दोस्तों अगर हम बात करें 46 टाउन पाकिस्तान एक्सप्रेस की, तो ये रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से अपने सफ़र का आगाज़ सुबह 6 बजे करती है और गिराबाद जंक्शन तक ML1 पर आती है। फिर गिराबाद जंक्शन से ये डाइवर्ट हो जाती है आने वाला गिराबाद ब्रांच लाइन और अलीपुर कथा अहमदाबाद सांगलाई फैसलाबाद गुजरात ओवर स्टेशन से होती है आने वाली जाकर ये दोबारा ज्वाइन कर लेती है मेन लाइन 1 को और फिर अपना सफ़र जारी रखती है मेन लाइन 1 पर काशी कैंट रेलवे स्टेशन तक। आज इस ट्रेन में बहुत ज़्यादा रश है, लोग दरवाज़ों पर खड़े होकर जा रहे हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको जापानी पावर का साउंड, कमेंट बॉक्स में लाजमी शेयर कीजिएगा। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़। अपना भी ख्याल रखें और अपनों का भी।